यूएसए से एक और प्यारी वीडियो अरुणिता की सामने आ गई है, जिसमें अरुणिता को फिर से मटकते देखा गया। जी हां, अरुणिता ने यूएसए में इंडियन गाने गाकर सबका दिल जीत लिया। अरुणिता एक से एक मजेदार गाने गाती नजर आई। उसके बाद अरुणिता घूमर गाना गाती हैं और ये गाना तो जनता के दिल पर ऐसे राज करता है कि सब वहां मदहोश हो जाते हैं। तभी उनका साथ देने के लिए पवन और शाइली भी बैक स्टेज से गाना गाते दिखाई दिए। मंच पर खड़ी होकर अरुणिता घूमर गाना गा रही हैं, तभी पीछे से पवन की आवाज भी माइक से आती है और अरुणिता पवन की आवाज में इस कदर खो जाती हैं कि वो वहीं नाचने में मस्त हो जाती हैं। येलो ड्रेस पहनी अरुणिता मंच पर ही नाचने में मस्त हो जाती हैं और अरुणिता को नाचते देख ऑडियंस भी दीवानी हो जाती है। एक लड़की तो घूमर गाने पर वही नाचने लगती है। जीन्स टॉप पहने लड़की भीड़ से निकलकर सबके सामने आती है और जबरदस्त डांस करती है। वहां मौजूद हर इंसान की नजर उस लड़की पर और अरुणिता पर होती है, जो घूमर गाने में नाचने में पूरी तरह से मस्त होती है। अरुणिता जहां गाना गा रही है तो वो लड़की अरुणिता की आवाज पर बीट से बीट मिलाकर नाचती नजर आ रही है। एक से एक जबरदस्त स्टेप करती है। उस लड़की का डांस देखकर अरुणिता में भी जोश आ जाता है। अरुणिता मंच पर, वो लड़की मंच के नीचे नाचने ही लगते हैं। फिर तो हॉल में बाकी लोग भी कुर्सियां छोड़कर नाचना शुरू कर देते हैं। खूब तालियां और सीटियां बजती हैं और पूरा माहौल रंगीन हो जाता है। पवन तो नजारा देखकर ही खुश हो जाते हैं। तो आपको अरुणिता का कल वाला परफॉर्मेंस कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। अरुणिता कांचीलाल और पवनदीप राजन इस वक्त सोशल मीडिया पर खूब छाए हुए हैं। लगातार इनके यूएसए से वीडियो और पिक्चर सामने आ रहे हैं। अब तक हम आपको इनके कई सारे पिक्चर दिखा चुके हैं और फिर से इनकी जबरदस्त वीडियो सामने आ गई है। पहले तो हम आपको बता दें कि कल इनका जबरदस्त इवेंट हुआ, जनता ने खूब एंजॉय किया। जनता की डिमांड पर पवन ने मंच पर पियानो भी बजाया था, जिसकी वीडियो खूब देखी जा रही है। जबरदस्त परफॉर्मेंस के बाद पवन अरु रात को लाइव भी आए। इन्होंने लाइव आकर कई गाने गाए। अमेरिका की ऑडियंस ने भी इनसे जुड़कर खूब एंजॉय किया। एक महिला पवन अरु से इतनी खुश हुई कि उसने लाइव आकर इन पर खूब प्यार लुटाया। वहीं कल अरुणिता की एक खूबसूरत वीडियो भी आई थी, जिसमें अरुणिता लाल लहंगा पहनकर नाचती दिखाई दी थी, वो भी उत्तराखंड में अपने ससुराल में। अचानक अरुणिता की उत्तराखंड वाली वीडियो देखकर लोग कहने लगे, क्या अरुणिता के ससुराल वाले उन्हें मिस कर रहे हैं? क्या अरुणिता की शादी की बात तो नहीं चल रही है? कुछ ऐसी खबरें आई थी कि फिर से एक पिक्चर सामने आ गई और फिर से तमाम कॉमेंट्स आने लगे। लोग सवाल पर सवाल करें। जब अरुणिता के साथ ज्योति दीप को देखा गया, जी हाँ, ज्योति दीप, जिन्हें अरुणिता की ननद बताया जा रहा है। ज्योति दीप ने एक पिक्चर शेयर की है, जिसमें वो अरुणिता के साथ कार में बैठकर पोज देती नजर आ रही हैं, मस्ती करती नजर आ रही हैं। लोगों को लगा कि ज्योति दीप भी यूएसए पहुंच गई है। क्या वो अरुणिता को अपनी भाभी मान चुकी है, इसलिए उन्हें सरप्राइज देने यूएसए गई हैं? तो अगर आप भी कुछ ऐसा ही सोच रहे हैं तो हम आपको बता दें कि ये पिक्चर भी चांदनी की शादी के वक्त की है, पुरानी है। जब अरुणिता पवन के घर चांदनी की शादी में गई थी तो ज्योति दीप और चांदनी दोनों ने अरुणिता के साथ खूब फोटो शूट कराए थे, खूब वीडियो बनाए थे और खूब एंजॉय किया था, जिसकी पिक्चर ज्योति दीप ने अब शेयर की और डेली वो अरुणिता के साथ पिक्चर शेयर करने वाली है, जिसका हम सभी को इंतजार है। वेल, आप अरुणिता की शादी और ससुराल के बारे में क्या कहना चाहेंगे? पवन अरु अपने नए इवेंट के लिए निकल चुके हैं। आज इनका यूएसए में दूसरी जगह पर इवेंट होने वाला है, जिसके लिए पवन अरु, दानिश शाइली और इनकी पूरी टीम सुबह सुबह निकल गए हैं, जिसकी वीडियो सामने आ चुकी है। इस बार अरुणिता पवन बस में अलग नहीं दिखे। इनके बीच की नजदीकियां साफ देखी गई। जी हाँ, हॉस्टन सैन जॉन में इनका आज इवेंट होने वाला है, जिसकी तैयारियों के लिए ये सुबह सुबह पहुंच चुके हैं। रात में क्या कुछ धमाल होने वाला है, जिसकी वीडियो हम आप तक सबसे पहले पहुंचाएंगे। इन्होंने आज के इवेंट के लिए काफी तैयारियां की हैं और आज ये मंच पर आग लगाकर रख देंगे। आज फिर अरुणिता की पहली झलक देखने का बेसब्री से इंतजार किया जा रहा है। वैसे तो फैंस पवन, दानिश, शाइली सबको देखना चाहते हैं, लेकिन अरुणिता की आजकल खूबसूरत साड़ियां लोगों का खूब ध्यान खींच रही हैं। अरुणिता अपनी साड़ियों के स्टाइल से लोगों का खूब दिल जीत रही हैं और उनकी आवाज का तो कोई जवाब ही नहीं। यूएसए में मंच पर तालियों और सीटियों से अरुणिता का वेलकम किया जा रहा है।
और आज भी कुछ ऐसा ही होने वाला है। हम आपको आज की हर एक वीडियो दिखाने वाले हैं, लेकिन उससे पहले पवन अरू की एक रोमांटिक वीडियो तो देखिए जो इस वक्त खूब वायरल हो रही है और फिर से इनके लिंकअप की खबरें सामने आने लगी हैं। दरअसल बस में पवन अरू एक ही सीट पर बैठे दिखाई दिए। जी हाँ, पवन अरू एक साथ पास वाली सीट पर बैठे दिखे, जबकि इससे पहले वाले इवेंट के दौरान अरुणिता पवन बस में एक दूसरे से बहुत दूर दिखाई दिए थे। ऐसे में अब बातें बनने लगी हैं कि जरूर पवन ने अरुणिता को अपने पास बैठने को बोला होगा। पिछली बार पवन बिना अरुणिता के बोर हो गए थे, इसलिए उन्होंने इस बार अपनी पास वाली सीट पर अरुणिता को बैठने को बोला ही नहीं होगा, उन्होंने उस सीट को घेर रखा होगा और जब तक अरुणिता वहां बैठ नहीं गई होंगी तब तक पवन शांति से नहीं बैठेंगे। वहीं दूसरी तरफ पवन अरू ने इस इवेंट के जरिए अपने फैंस से कहा है कि वो जल्दी से टिकट बुक करें और पहुंचे, हम भी वहां पहुंच रहे हैं। तो आज रात पवन अरू के इवेंट को देखने के लिए आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं और आपको क्या लगता है कि आज भी अरुणिता स्टाइलिश साड़ी पहने नजर यूएसए से पवन अरुणिता की एक ऐसी वीडियो सामने आई है जिसे देखकर पवन अरू के फैंस चिंता में आ सकते हैं। दरअसल पवन अरू का आज दूसरी जगह इवेंट है और इस इवेंट के लिए सुबह निकल चुके हैं। बस में इन्हें दूसरी जगह पर जाते देखा गया। वहां जाने से पहले पवन अरू और इनकी पूरी टीम एक होटल में नाश्ते के लिए रुकती है, लेकिन इस होटल में इन्हें कुछ भी मन का खाने को नहीं मिलता है। साइली ने ये वीडियो शूट किया। उन्होंने बताया कि पवन दा नाश्ते के लिए अंदर जा रहे हैं, लेकिन वो बिना कुछ खाए बाहर आ जाते हैं। वो सिर्फ फ्रूट्स ही खाते हैं जब उन्हें कुछ नहीं मिलता है, क्योंकि उन्हें कुछ भी वेज नहीं मिलता और पवन दी वेजिटेरियन ही खाते हैं। वहीं साइली अरुणिता की प्लेट भी दिखाती हैं जिसमें कुछ हल्का फुल्का नाश्ता रखा है, लेकिन अरुणिता को भी वो नाश्ता पसंद नहीं आता है और वो भी बिना कुछ खाए उस टेबल से उठ जाती हैं। अरुणिता से पूछा जाता है कि आपने ये नाश्ता पूरा छोड़ क्यों दिया, खाया क्यों नहीं, तो अरुणिता कहती दिख रही हैं कि अब मुझसे नहीं हो पाएगा। अरुणिता पवन को अभी तक सिर्फ एक ही जगह मनपसंद का खाना मिला है। ऐसे में पवन अरू ने रात में भी भरपेट खाना नहीं खाया और इस वक्त भी वो भूखे हैं। बिना खाए ये अपनी परफॉर्मेंस कैसे दे सकते हैं, ये तो वही जाने। ऐसे में अरुणिता को भूख तो लगी है और उनके चेहरे पर साफ दिखाई दे रही है। वो बस में ऐसी हालत में दिखी कि कोई भी उन्हें देखकर घबरा सकता है। अरुणिता की ऐसी हालत देखकर एक लेडीज उनसे कुछ खाने को कहती है। वो लेडीज अरुणिता को चॉकलेट निकाल कर देती है और अरुणिता से कहती है कि चॉकलेट खा लो, शायद तुम्हारी कुछ भूख कम हो जाए। लेकिन अरुणिता की तबीयत भी कुछ ठीक नहीं लग रही है और वो कुछ खा नहीं पा रही है। अरुणिता को कुछ भी मनपसंद खाने का नहीं मिल रहा है। अब क्या खाने की वजह से पवन अरुणिता यूएसए से जल्दी वापस आ जाएंगे? पवन अरू की ऐसी हालत देखकर उनके फैंस भी हैरान हैं।